अस्सलाम असल मोदी सामिम कैसे हैं आप लोग उम्मीद पता है खैरियत से होंगे मैग्नेटो इलेक्ट्रिक एनर्जी जी मैग्नेटो इलेक्ट्रिक एनर्जी ऐसी टेक्नोलॉजी आई है पूरी दुनिया में राइस यूनिवर्सिटी ह्यूस्टन ने एक रिसर्च की है जिसके अंदर मैग्नेटो इलेक्ट्रिक एनर्जी के ज़रिए हम अब न्यूरॉन की रीजनरेशन कर सकते हैं यानी कि आसाबी निज़ाम का इलाज किया जा सकता है बहुत सारे असाबी निज़ाम के मरीज़ जिन में प्रॉब्लम होता है और वो उनका इलाज नहीं हो पाता क्योंकि न्यूरॉन की रीजनरेशन जो है वो बेसिकली वो डिले हो जाती है या नहीं हो पाती क्योंकि न्यूरॉन की कुछ जगहों पर रीजनरेशन तो हो जाती है लेकिन न्यूरॉन अगर ब्रेक हो जाए तो वो रीजनरेट नहीं हो सकता वो रिपेयर हो जाता है लेकिन रीजनरेट नहीं हो सकता तो मैग्नेटो इलेक्ट्रिक एनर्जी के जरिए हम इसको रिपेयर कर सकते हैं इसका इलाज मुमकिन हो गया है अभी तक जो मेडिकल साइंस के अंदर इसका जो इलाज है वो वाइटामिन बी टल्व के इस्तेमाल से या इसके जो एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के जरिए जो वाइटामिन बी ट्व यूज़ करवाया जाता है जिससे हम मीकोबोलमिन कहते हैं यानी मेथिकोबॉल इंजेक्शन के नाम से एक इंजेक्शन भी आता है तो वो अगर हम यूज़ कराते हैं मरीज़ को तो काफ़ी हद तक न्यूरोनल प्रॉब्लम जो है वो हल हो जाते हैं लेकिन मैग्नेटो इलेक्ट्रिक एनर्जी की जो ये न्यू रिसर्च आई है राइस यूनिवर्सिटी ह्यूस्टन ने रिसर्च की है जेकब रॉबिनसन नामी एक साइंसदान ने इसको इंजेक्शन के जरिए ही इस्तेमाल कराया जाएगा और ये इंसानी जिसम में दाखिल करके और न्यूरॉन की रीजनरेट कर देगा बहुत सारे मरीज ऐसे होते हैं जिनका आसाबी निज़ाम के अंदर अगर प्रॉब्लम हो जाए तो उनका इलाज नहीं हो पाता फॉर एग्ज़ाम्पल शाटिका के जो मर्ज़ होता है उसके अंदर मरीज़ को उसका वो इलाज नहीं हो पाता लेकिन ये इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए अब इसका भी इलाज मुमकिन है शुक्रिया